भाई गजब पीसी बिल्ड करने वाले हैं आज हम। 200 का नहीं, 30, 40, 50 नहीं, 20 के अंदर मैं पीसी बिल्ड करूंगा Ryzen 5 का, जिसमें अडोब फोटोशॉप, अडोब प्रीमियर प्रो, माइनक्राफ्ट, GT5, हमारा प्यारा WWE 2K23 लेटेस्ट 20 पेस में चलेगा और GT5 तो कतई 45 FPS अराउंड चलेंगे मैक्स ग्राफिक पे। इसलिए हम लेंगे एक Amazon Ryzen 5 2400G जो कि आता है 4 कोर 4 थ्रेड के साथ। एकदम मक्खन है, मेरा भी यही है, जो कि आपको देगा स्पीड 3.96 गीगाहर्ट्ज। और हम रैम लेंगे ओबेस्ट्री रैम, तो तुम DDR4 3 जो लेना चाहो वो लो, तुम्हारे ऊपर 16GB लगा दो एक, या 8GB की 2 स्टिक लगा दो। अगर तुम्हारा और कम है तो DDR3 कर लो, 800 की 2 स्टिक रखनी है तो मैं प्रेफर करूंगा 1000 रुपए की SSD ले लो। तो बस 2000 रुपए लगा के SSD ले लो, ये 500GB की आ जाएगी, तुम्हारी विंडो आ जाएगी, इसमें सब आ जाएगा। फिर भी तुम्हें कमी पड़ती है ना, तो एक काम करो हार्ड डिस्क ले लो। मैं ज्यादा कंपनी प्रेफर नहीं करूंगा, तुम्हें 1TB की ले लो, नहीं तो 500GB ले लो। 1TB का वो ये फोल्डर पार्टीशन भी कर लो तुम आराम से। अब मैं तो कुछ अगर तुम्हारी जगह में होता ना तो 19,000 आग बंद करके ले लेता। ऑफलाइन जाओगे ये 1000 के आसपास आ जाएगी, ऑफलाइन में देखना आसपास दुकान होगी, यह आ जाएगा। मैंने दुकान पे पता किया है इसका, या तुम्हें मिल जाएगा 5000 का। तुम्हें 4 स्लॉट मिल जाएंगे, 64 तक तुम कर पाओगे मैक्स। और ग्राफिक कार्ड RTX AMD Ryzen ROG सीरीज का भी लगा सकते हो। 20K के अंदर जितना बनता है ना बना लो, नहीं तो बजट बढ़ा के थोड़ा RTX ले लो। RTX ज्यादा ही हो गया, फिर है ना तुम RGB कैबिनेट ले लो, SMPS के साथ आ जाएगा, इसलिए मैंने पावर सप्लाई तुम्हें नहीं बताई। ठीक है, दिस वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें, एंड हमारी नया एक और वीडियो आ रही होगी उसे देखें।